देखिए दोस्तों, आपके घर पर जो गीज़र लगा हुआ होता है उसके अंदर मैं आज आपको एक प्रॉब्लम बताता हूँ। ये ज़्यादातर गीज़रों में, गैस गीज़र में रहती है। तो ये देखिए, इसके अंदर क्या, कस्टमर मेरे पास लेके आया था तो वो बता रहा था कि जैसे इसको जलाते हैं, आग जलती है अंदर, तो इसमें तेज़ आवाज़ आती है। तो वो क्या होती है, ये जो मैंने जो रिले इसमें हाथ में है ना, ये इस रिले के अंदर रम्फी, जो ये ब्लैक कलर का रबड़ दिख रहा है, इसके अंदर रम्फी जमने की वजह से ये आवाज़ की दिक्कत रहती है। तो इसको अच्छे से साफ़ सफाई मैंने इसकी कर दी। अब इसके ऊपर थोड़ा बारीक ग्रीस लगा दिया, अंदर भी लगा दिया। दोस्तों, मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दिया करो। उसके बाद अच्छे से मैंने इसको लगा के अच्छी तरह पैक कर दिया। अब जैसे इस गीज़र को जलाएंगे तो ये आवाज़ उसकी ख़त्म हो जाएगी। जैसे आग जलती है, ज़ोर से आवाज़ आती है, तो वो ख़त्म हो जाएगी इसके अंदर, फिर अच्छे से ये गीज़र चलने लग जाएगा। और भी दोस्तों, आपको गीज़र में कोई प्रॉब्लम हो आपके घर पर, तो पूछना हो तो मुझे कमेंट कर लेना। मैं नई नई रिपेयरिंग इसमें और भी करता रहता हूँ। और गैस में कोई, गीज़र में और भी तरह तरह की प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करना, मैं आपको बताऊंगा। ये देखिए, गीज़र अच्छी तरह काम कर रहा है। अब कोई आवाज़ वाज नहीं है इसके अंदर, नहीं तो आग बाहर आ जाती है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो आप सब्सक्राइब कर लेना।